नमस्कार मेरे दोस्तों, ये देखो जी, किसी ने इसे बरता बेचारे बल्द को। और अब ये देखो, ये इन्होंने रास्ते में ही छोड़ दिया। ये बीमार है, ना कोई इसका कोई इलाज करा रहे हैं ना कोई और है। ये देखो मेरे दोस्तों। हम्म, हाल देखो इस बेचारे की। ये कलयुग आ गया है भाई, घोर कलयुग आ गया है मेरे दोस्तों, घोर कलयुग आ गया है। कितनी, ये देखो, इसके हाड़ निकले हुए हैं, चमड़ी तो है ही नहीं। तो मेरे दोस्त, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना इस वीडियो को भाई। जो ये पब्लिक है ऐसा ना करे, क्योंकि ये बोलकर तो कहते नहीं है। बस इतना ही रोड़ा इन्हों का।